एक लंबी सांस, ढीला, लूज, ढीला, ढीला, लूज, ढीला। नीचे देखिए, एक बार और, ढीला रखेंगे, ढीला, लूज। सेटिंग जो होती है, एक लंबी सांस लीजिए, इधर आ जाइए, छोड़ दीजिए, स्टर्नो। सर एक लंबी सांस लेंगे, छोड़ दीजिए, एक और, रेगुलर, लूज, बायलैटरल स्टेनोक्लेविकुलर एडजस्टमेंट। सांस बाहर, ढीला, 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 बस। लूज, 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 बैठे थोड़ी, लूज, हम इसको लूज करिए, मेरे को छोड़ दीजिए, हाँ बस। सर बंद करिए, स्लो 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 बंद करना है, स्लो स्लो, बस ढीला छोड़ दीजिए, लूज, लूज, ढीला, ढीला, सांस लीजिए एक लंबी, छोड़ दीजिए, सब स्पेकुलरिस मसल को रिलीज करते हुए मैनिपुलेट करेंगे स्पेकुलर के लोअर एंड को। नाउ 1 2 abductor, then forward, ढीला, हाँ जी, क्या काटे नहीं है ना? क्या नाम है सर आपका? कहाँ से आए हैं आप? सर बनारस इंटेलिजेंस से आया हूँ, यहाँ लाइव में पोस्टिंग में पुलिस विभाग में। तो कैसा लग रहा है अभी आपको? अभी तो सर काफ़ी रिलैक्स है। कितने सेटिंग हुई है? 6 सेटिंग हो गई। क्या प्रॉब्लम थी आपको?
सर हमको स्पाइन में और सर्वाइकल में दिक्कत, हाँ हाँ स्पाइन में L3 L5 में शायद ज़्यादा प्रॉब्लम। अब पहले इसका मैं सिम्टम हाँ काफ़ी प्रॉब्लम। ठीक है, ये आपका मैं वीडियो जैसे यूट्यूब वगैरह पर यूज़ कर सकता हूँ। जी जी। ठीक है, थैंक यू सर।